हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मेरा एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट का एग्ज़ाम है और मेरा सेंटर दिया गया था बनारस। मैं जल्दी से सुबह फटाफट रेडी होता हूँ और अपने स्टेशन के लिए निकल जाता हूँ और मैं पटना जंक्शन आता हूँ फाइनली, और अपने ट्रेन पकड़ के मैं बनारस चला जाता हूँ और बनारस में लगभग 10:30 बजे पहुँच जाता हूँ, 10 बजे के आसपास। फिर वहाँ से मैं रैपिडो कर डायरेक्ट सेंटर पर चला जाता हूँ। मेरा एग्ज़ाम थर्ड शिफ्ट में रहता है, इसलिए मैं सेंटर पर वेट करता हूँ वहाँ। और उसके बाद एग्ज़ाम देने के बाद शाम को मुझे वापस पटना भी लौटना रहता है और मेरा ट्रेन ऑलरेडी पहले से बुक था, तो मैं एग्ज़ाम देकर शाम में वापस पटना भी आ जाता हूँ। और ओवरऑल एग्ज़ाम का बताऊँ तो एग्ज़ाम ईज़ी टू मॉडरेट था। मैंने रीजनिंग में 30 आउट ऑफ 30 अटेम्प्ट किए हैं, मैथ में 29 और जीके में मैंने लगभग 25 या 27 अटेम्प्ट किए हैं। टोटल मैंने 86 अटेम्प्ट किए हैं। तो आप लोग भी बताइएगा कि आप लोग का एग्ज़ाम कैसा गया। तो चलिए